क्या आप भी व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हैं और आपके मोबाइल में भी ये मीटा एआई का फीचर आ रहा है और आपको नहीं पता कि भाई ये क्या चीज़ है? तो भाई ये दरअसल एक एआई है जो आपको बहुत सी चीज़ों में आपकी हेल्प कर सकता है। आप इस एआई से भाई हर एक किस्म की पिक जनरेट करवा सकते हैं। आप इससे अपनी मर्जी की पिक जनरेट करवा सकते हैं। जैसे अब मैं लिख रहा हूँ आ पार्टी ऑन सैटरडे। तो भाई ये मैंने टाइप कर दिया है। अब कुछ ही देर के बाद तकरीबन 2 से 3 सेकंड के बाद ये आपके सामने सैटरडे की पार्टी की पिक आपके सामने जनरेट कर देगा। भाई आप इससे अपना यूट्यूब थंबनेल वगैरह भी बनवा सकते हैं। आप इस एआई के थ्रू बहुत से काम कर सकते हैं। ये आपको व्हाट्सएप के अंदर एज अ गूगल हेल्प करेगा।